Hello everyone, welcome to MKS BioVision. Today our topic of discussion is features of genetic code. In our last lecture we discussed historical aspect, historical background of the discovery of genetic code, how the genetic code was discovered and how it was deciphered, the relation between codon and the amino acids. These things were discussed in the last lecture. Today we are going to discuss features of genetic code in details. There are various features of genetic code. This is definition of genetic code. Genetic code refers to a set of rules used by living cells to translate genetic information or nucleotide sequence of DNA or RNA into amino acid sequence of polypeptide in a protein. The nucleotide sequence is read as triplet called codon. This is a RNA codon table in which this is the nucleotide of RNA and this one in three letter codon, there are 5', 3'. This is the first letter. This is the first letter of this particular row. U is the first letter of this particular row. C is the first letter of this particular row. And A is the first letter. This way, the middle letter U is here, C is here, and finally the third letter, that is 3' letter is specified by this sign. Here U, C, A, G, and you find that after the second letter here is U, C, A, and G. So this way the whole RNA table has been constructed. We can also construct a DNA table, corresponding DNA table, from this table by simply replacing uracil with the thymine. Now come to the features of the genetic code. Genetic code, the first feature of genetic code is genetic code is triplet. It is made up of three adjacent nucleotide of RNA. Out of the total possible 64 codons, 61 codons are coding some kind of amino acids, but three codons are stop codons or termination codons. These codons do not code for any amino acids. These are called UAA, UGA, and UAG. Here you say UAA, UAG, and UGA. These are the stop codons. These three codons do not code for any amino acids. That is why they are called termination codon, stop codon, or nonsense codon. Translation of every mRNA begins with a particular codon, that is AUG. AUG also codes for methionine. This shows that every RNA, whether it may be the RNA of prokaryote or eukaryote, every RNA is translated and the first codon is AUG. This shows that every polypeptide that is going to be synthesized, the first amino acid will be incorporated will be methionine. The second feature is genetic code is unambiguous. Each codon specifies a single amino acid. Each codon
specify a single amino acid, there a single amino acid cannot exist for two or more amino acids. There are multiple, here we see there are multiple codons for the same amino acid. Leucine के लिए कई सारे codon है, लेकिन CUU जो leucine के लिए है वो किसी दूसरे amino acid के लिए नहीं है. कई codon leucine के लिए तो है, this is the case of degeneracy of codon, लेकिन एक ही codon जो है ये दूसरे amino acid के लिए नहीं है. CUA is not coding for another amino acid except leucine. Leucine को छोड़कर किसी दूसरे amino acid को ये कोड नहीं कर रहा है. Third feature is that here we see that codons are unambiguous. This means a single codon is not available for coding two or more amino acids. It is not used for coding two or more amino acids. The third feature is the codon is commaless. Commaless means codons are read one after another without any pause. There is no punctuation or pause when the reading frame is getting translated. Any reading frame which is getting translated is translated continuously. There is no pause between the codons. That is why it is called, only there is termination codon. After that, translation stops, but there is no comma between start and stop codon. No pause between start and stop codon. The fourth feature is codons are non-overlapping. Non-overlapping means nucleotide of single triplet is not shared by two or more codons. यानी कि एक ही codon के nucleotide, एक codon या एक triplet का जो nucleotide है वो किसी खास codon के लिए, खास amino acid के लिए बना है. सेम न्यूक्लियोटाइड का इस्तेमाल किसी दूसरे एमिनो एसिड को लाने के लिए नहीं हो सकता है ड्यूरिंग ट्रांसलेशन. लेकिन इसका एक्सेप्शन है वायरसेस का. बैक्टीरियोफाज में ओवरलैपिंग जीन्स पाए जाते हैं. बैक्टीरियोफाज का जीनोम बड़ा छोटा होता है और उसमें एक ही डीएनए के फ्रेगमेंट के डिफरेंट रीडिंग फ्रेम का इस्तेमाल होता है. यानी कि अलग अलग तरह का पॉलीपेप्टाइड सेम फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए से बन सकता है. तो ये अल्टरनेटिव रीडिंग फ्रेम का इसमें इस्तेमाल होता है. क्यों होता है? क्योंकि उसका जीनोम का साइज छोटा होता है और उसका रिक्वायरमेंट ज्यादा है. स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स चाहिए, असेंबली के लिए चाहिए, प्लस उसके फंक्शनिंग के लिए चाहिए. तो ये सारे नंबर ऑफ प्रोटीन्स आर रिक्वायर्ड मच मोर देन द स्कोप ऑफ द जीनोम. तो जीनोम से ज्यादा प्रोटीन बनता है तो एक ही डीएनए के सीक्वेंस के डिफरेंट रीडिंग फ्रेम का इस्तेमाल होता है. यूकैरियोट्स में ऐसी कोई बात नहीं है. यूकैरियोट्स के में तो बहुत सारा ज्यादा, मतलब लगभग 90% से ज्यादा जो जीनोम का हिस्सा है वो यूज ही नहीं होता है, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता है. तो वैसे ही रिपीटेटिव सीक्वेंसेस होते हैं, इंटरजेनिक रीजन्स होते हैं, प्लस इंट्रोन्स होते हैं. तो कई इसमें जो डीएनए का, डीएनए की लंबाई कोई रेस्ट्रिक्शंस या इसमें कोई लिमिटेशन यूकैरियोट्स में नहीं है. तो देयर इज नो ओवरलैपिंग जीन्स फाउंड इन यूकैरियोट्स. ये नॉन ओवरलैपिंग, दिस स्टेटमेंट इज एप्लीकेबल टू यूकैरियोटिक जीन्स, नॉट फॉर द वायरसेस. तो ये इसके एक्सेप्शंस हैं. बैक्टीरियोफाज
इसके बाद हम देखते हैं डीजेनरेसी ऑफ कोड। डीजेनरेसी ऑफ कोड का मतलब होता है कि एक ही एमिनो एसिड के लिए कई कोड हैं। ये फिनाइलएलानिन के लिए दो कोड है, ल्यूसीन के लिए यहां देखते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 कोड है। तो 6 कोड भी है, 2 कोड भी है। इसमें केवल मेथियोनीन और ट्रिप्टोफान इसको छोड़कर, मेथियोनीन और ट्रिप्टोफान को छोड़कर जितने भी एमिनो एसिड्स हैं सभी के दो या दो से ज्यादा कोडोन है। किसके हैं? मेथियोनीन और ट्रिप्टोफान। ट्रिप्टोफान के भी 1 कोडोन और मेथियोनीन के भी 1 कोडोन। यहां हम देख रहे हैं कि मेथियोनीन का कोडोन AUG है, ट्रिप्टोफान का कोडोन UGG है। इसके अतिरिक्त जो भी कोडोन है, जो भी एमिनो एसिड्स हैं उसके कई कोडोन है। यहां सेरीन, अर्जिनीन, ल्यूसीन के लिए 6 कोडोन है, वेलिन, प्रोलीन, थ्रियोनीन, एलानीन, ग्लाइसिन के लिए 4 कोडोन है, आइसोल्यूसीन के लिए 3 कोडोन है, फिनाइल, टायरोसिन, सिस्टीन, ग्लूटामिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्जिन, ग्लूटामिन, एंसर के लिए 2-2 कोडोन। केवल ट्रिप्टोफान और मेथियोनीन के लिए 1 कोडोन। इसका मतलब होता है मोर देन 2 कोडोन्स आर अवेलेबल फॉर ए पर्टिकुलर एमिनो एसिड फॉर मोस्ट ऑफ द एमिनो एसिड्स व्हाई देयर इज नीड ऑफ दिस काइंड ऑफ व्हाट इज द नीड ऑफ दिस एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीपल कोडोन। इसके कई फायदे भी हैं। इसके एक एमिनो एसिड के लिए, किसी पर्टिकुलर एमिनो एसिड के लिए जितने सारे कोडोन्स होते हैं उसको हम सिनोनिमस कोडोन कहा जाता है, क्योंकि ये सारे के साथ सारे उसी पर्टिकुलर एमिनो एसिड को के लिए एग्जिस्ट करते हैं, और ट्रांसलेशन के दौरान कोई भी कोडोन यदि उसका होगा तो वही पर्टिकुलर एमिनो एसिड को लाएगा। यहां हम देखते हैं वेलिन का एग्जाम्पल है। वेलिन का यहां देखिए, वेलिन के ये 4 कोडोन है, ये 5' साइट और ये 3' साइट है, और ये mRNA का ये 5' 3' साइट है, और ये इसके 4 कोडोन है। यहां ये देखने वाली बात है कि ये चारों के चारों कोडोन में फॉर मोस्ट ऑफ द कोडोन सभी के लिए ये 2 नहीं है, ये ज्यादातर कोडोन के लिए ये 2 है। कि यहां हम देखते हैं कि जो फर्स्ट लेटर और सेकेंड लेटर है वो सेम है, फर्स्ट और सेकेंड लेटर सेम है, लेकिन थर्ड लेटर में वेरिएशन है। थर्ड लेटर सभी अलग अलग है, लेकिन स्टिल दे कोड फॉर सेम एमिनो एसिड दैट इज वेलिन। तो वेलिन के चारों कोड है और चारों में फर्स्ट और सेकेंड लेटर समान है, थर्ड लेटर में वेरिएशन। अब क्या इन सभी चारों जब ट्रांसलेशन होता है तो ट्रांसफर आरएनए आता है, और ट्रांसफर आरएनए एमआरएनए से बाइंड करता है राइबोसोम के मदद से। तो राइबोसोम के मदद से उससे जब बाइंड करता है तो ये पेयरिंग होता है, कोडोन एंटीकोडोन का पेयरिंग होता है। ये कोडोन हुआ और यहां एंटीकोडोन का पेयरिंग होगा, तो एंटीकोडोन जो होगा एंटी पैरेलल होगा, 5' 3' है तो ये 3' 5' होगा। ये एंटीकोडोन है, एंटीकोडोन किसका है, टीआरएनए पर रहता है, ये एंटीकोडोन लूप होता है। अब इसमें इसका यदि कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस एंटीकोडोन का होगा तो गुआनिन के लिए साइटोसिन और यूरेसिन के लिए एडिनिन। अब ये टीआरएनए का कौन सा एंटीकोडोन इसके लिए होगा, क्योंकि यहां तो सभी 4 अलग अलग है। इसका मतलब क्या 4 अलग अलग एंटीकोडोन भी होते हैं? हर ट्रांसफर आरएनए पर एक एंटीकोडोन होता है, तो क्या जितने सारे कोडोन होते हैं उतने ही ट्रांसफर आरएनए के एंटीकोडोन भी होते हैं? तो नहीं, ऐसा नहीं। कारण कि ये जो थर्ड बेस के लिए जो पेयरिंग है दैट इज नॉट दैट मच स्ट्रिंजेंट एज वी फाइंड इन केस ऑफ फर्स्ट एंड सेकेंड। ये गुआनिन है तो साइटोसिन इसको चाहिए, यूरेसिन है तो एडिनिन चाहिए, लेकिन थर्ड का जो है, थर्ड में कोई
चॉइस नहीं है, इसमें कुछ भी हो सकता है, इसमें यूरेसिन साइटोसिन एडिनिन गुआनिन कुछ भी आ सकता है। तो ये थर्ड में कोई चॉइस नहीं है, यानी कि हम एन माने एन फॉर एनी न्यूक्लियोटाइड, एन फॉर एनी न्यूक्लियोटाइड। तो ये जो एनी न्यूक्लियोटाइड आएगा तो यूरेसिन यूरेसिन के साथ पेयर नहीं कर सकता है, साइटोसिन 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 के साथ पेयर नहीं कर सकता। तो इस तरह से ये जो पेयरिंग है ये इम्परफेक्ट पेयरिंग होता है, इम्परफेक्ट पेयरिंग होता है, जबकि फर्स्ट और सेकंड लेटर का पेयरिंग जो है परफेक्ट होता है। तो ये जो फर्स्ट और सेकंड लेटर का पेयरिंग है ये वाटसन एंड क्रिक मॉडल के मुताबिक होता है, इसीलिए इसको हम वाटसन एंड क्रिक पेयरिंग कहते हैं, पेयरिंग कहते। लेकिन ये थर्ड लेटर का जो है, थर्ड लेटर का जो पेयरिंग है ये स्ट्रिंजेंट पेयरिंग नहीं है, परफेक्ट पेयरिंग नहीं, क्योंकि इसमें कोई भी न्यूक्लियोटाइड इसमें आ सकता है। ट्रांसफर आरएनए एक ही है, मान लीजिए ये ट्रांसफर आरएनए सी ए सी ए सी है, तो क्या सी ए सी है तो सी ए थर्ड के लिए गुआनिन वाला ये वाला जोड़ा तो फिट बैठता है, लेकिन ये तीनों जोड़ा फिट नहीं बैठता है। लेकिन ये जो टीआरएनए है इट कैन आल्सो ब्रिंग इट कैन आल्सो बाइंड विद ऑल द फोर कोडोन्स अवेलेबल फॉर वेलिन, वेलिन के लिए सभी कोडोन किसी एक मतलब इस चारों कोडोन में से ये इसी एंटीकोडोन के साथ किसी से भी बाइंड कर सकता है। अब ये साइटोसिन है तो साइटोसिन के साथ कैसे बाइंड करेगा, साइटोसिन यूरेसिन के साथ बाइंड करेगा, गुआनिन के साथ बाइंड करेगा, तो ये तीनों के साथ बाइंड भी ये कर सकता है। तो थर्ड जो बेस पेयर है उसका पेयरिंग इम्परफेक्ट होता है, इसीलिए इस केस को ओब्लिम कहते हैं, वोबल बेस पेयरिंग इसको कहते हैं, वोबल बेस पेयरिंग, बेस पेयरिंग इस पेयरिंग उतना परफेक्ट नहीं है, वोबल बेस पेयरिंग, वोबल बेस पेयरिंग थर्ड पार्ट वाला वोबल बेस पेयरिंग कहलाता है। इसका फायदा यह है कि एक ही कोडोन के एक ही ट्रांसफर आरएनए के से जो चार चार एक ही ट्रांसफर आरएनए चार चार कोडोन के साथ पेयर कर सकता है, कोडोन एंटीकोडोन पेयरिंग कर सकता है। तो इसके कारण इसके इसका जो पर्पस है कि बहुत सारा ट्रांसफर आरएनए इसको नहीं चाहिए होता है, कम ट्रांसफर आरएनए और कम जो एंजाइम है जिसको एमिनो एकाइल ट्रांसफरेज कहते हैं वो स्पेसिफिक होता है किसी ट्रांसफर आरएनए के लिए, उसकी कम जरूरत पड़ती है। तो ट्रांसफर आरएनए और उसको जोड़ने वाले एंजाइम्स हैं उसको उसकी भी कम जरूरत पड़ती है इस वोबुल बेस पेयरिंग के कारण। वोबुल बेस पेयरिंग सिनोनिमस कोडोन्स के साथ ही पाए जाते हैं और उसमें इसके कई फायदे भी हैं, कई फायदे भी हैं। म्यूटेशन यदि होता है तो म्यूटेशन के दौरान मान लीजिए कि म्यूटेशन किसी एक न्यूक्लियोटाइड में होता है, किसी एक न्यूक्लियोटाइड में होता है, इसी को हम पॉइंट म्यूटेशन कहते हैं। तो क्या होगा कि ये म्यूटेशन इज नॉट गोइंग टू अफेक्ट एमिनो एसिड सीक्वेंस इन द प्रोटीन, क्योंकि ये थर्ड पोजीशन के म्यूटेशन है, थर्ड पोजीशन के म्यूटेशन है। हाँ, यदि फर्स्ट पोजीशन और सेकेंड पोजिशन पर होता है तो इन मोस्ट ऑफ द केसेस इट विल चेंज द एमिनो एसिड, एमिनो एसिड उसमें उसको नॉन सिनोनिमस म्यूटेशन कहेंगे और उसमें या तो नॉनसेंस म्यूटेशन हो सकता है, टर्मिनेशन कोडोन बन जाए, या फिर कोई एमिनो एसिड एक एमिनो एसिड के पास बदले दूसरा एमिनो एसिड चलाए। लेकिन ज्यादातर म्यूटेशन में क्या होता है कि म्यूटेशन का प्रभाव नहीं पड़ता है क्योंकि मोस्ट ऑफ द कोडोन्स आर डीजेनरेट एंड सिनोनिमस कोडोन्स आर अवेलेबल फॉर ए पर्टिकुलर एमिनो एसिड, तो इस वजह से म्यूटेशन का प्रभाव नहीं पड़ता है।
जो लास्ट पार्ट है, एक और चीज में छूट रहा है वो है यूनिवर्सलिटी। कोडोन्स जो होते हैं वो यूनिवर्सल, यूनिवर्सल का मतलब है इट इज ट्रू फॉर ऑल द लाइफ फॉर्म्स ऑन द अर्थ। ये फंजाई हो, प्लांट हो, एनिमल हो, बैक्टीरिया हो, कोई भी हो, ये जेनेटिक कोड सभी के लिए ट्रू है, तभी हम इसको यूनिवर्सल करते हैं। लेकिन ऐसा देखा गया है कि जेनेटिक कोड जो होता है वो नियरली यूनिवर्सल है, नियरली यूनिवर्सल है। इसका ये मतलब है कि इट इज ट्रू फॉर मोस्ट ऑफ द केसेस, बट देयर आर एक्सेप्शंस आल्सो। कहीं कहीं जैसे सीरियट्स हैं, सीरियट्स में जो कोडोन्स, सीरियट्स के जो जेनेटिक कोड होते हैं वो इस नॉर्मल जेनेटिक कोड से थोड़ा डिफरेंट होते हैं, या माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम के जो जेनेटिक कोड होते हैं इस नॉर्मल न्यूक्लियर जेनेटिक कोड की से थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं। तो इस फीचर इसके लिए हम एक टर्म का इस्तेमाल करते हैं, जेनेटिक कोड आर नियरली यूनिवर्सल, नियरली यूनिवर्सल। नियरली यूनिवर्सल इट मीन्स इट इज ट्रू फॉर मोस्ट ऑफ द लाइफ फॉर्म्स एंड बट देयर आर सम एक्सेप्शंस। लेकिन ऐसा देखा गया है कि कुछ सीलिएट्स में टेट्राहाइमिना पैरामीशियम के जो जेनेटिक कोड होते हैं वो थोड़ा अलग होते हैं, थोड़ा वेरिएशन पाया जाता है। इसी तरह से माइटोकॉन्ड्रियल आरएनए में, माइटोकॉन्ड्रिया में भी अपना जीन होता है और उसमें भी ट्रांसलेशन होता है, तो उसके जो आरएनए होते हैं उसका कोडोन थोड़ा अलग होता है, थोड़ा अलग होता है, और क्लोरोप्लास्ट का भी कोडोन थोड़ा अलग होता है। तो देयर इज लिटिल वेरिएशन इन द जेनेटिक कोड सो फार एज द जेनेटिक कोड ऑफ सीलिएट्स एंड माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम इज कंसर्न। जेनेटिक कोड्स यूनिवर्सल होते हैं लेकिन कुछ उसके एक्सेप्शंस भी होते हैं। जनरली जेनेटिक कोड यूनिवर्सल होता है लेकिन इसको नियरली यूनिवर्सल माना जाता है क्योंकि इसके एक्सेप्शंस हैं। वेरिएंट जेनेटिक कोड कहां कहां अपवाद है इसको हम देखते हैं। पहले तो माइटोकॉन्ड्रिया में हम देखते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल एमआरएनए में देखते हैं AUA, ये मेथियोनिन के लिए है, जबकि जनरल यूनिवर्सल कोड के हिसाब से ये आइसोल्यूसिन के लिए होना चाहिए। AUG यूनिवर्सल के हिसाब से, यूनिवर्सल जेनेटिक कोड के हिसाब से AUG मेथियोनिन के लिए है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रियल एमआरएनए में AUA मेथियोनिन के लिए। इसके अतिरिक्त UGA फॉर ट्रिप्टोफान एंड नॉट फॉर स्टॉप कोडोन एंड नॉट फॉर स्टॉप कोडोन। UGA एक स्टॉप कोडोन है लेकिन माइटोकॉन्ड्रियल एमआरएनए के लिए यह ट्रिप्टोफान को कोड करता है। इसी तरह से एनिमल माइटोकॉन्ड्रिया का एग्जांपल हम देखें तो ये तो जनरल सभी माइटोकॉन्ड्रिया के लिए है, और एनिमल माइटोकॉन्ड्रिया में स्पेसिफिकली यदि हम देखें तो AGA और AGG ये जो दोनों कोडोन होते हैं ये स्टॉप कोडोन होते हैं एनिमल माइटोकॉन्ड्रिया के लिए, जबकि यूनिवर्सल जेनेटिक कोड के हिसाब से ये दोनों कोड अर्जिनिन के हैं। यूनिवर्सल जेनेटिक कोड के हिसाब से ये दोनों कोड अर्जिनिन के हैं लेकिन एनिमल माइटोकॉन्ड्रिया में ये दोनों कोडोन स्टॉप कोडोन होते हैं या नॉनसेंस कोडोन होते हैं। प्लांट माइटोकॉन्ड्रिया के कुछ स्पेसिफिक एग्जांपल हैं, यहां CGG ये जो कोडोन है ये ट्रिप्टोफान को कोड करता है, जबकि यूनिवर्सल जेनेटिक कोड के हिसाब से ये अर्जिनिन को कोड करना चाहिए। इसी तरह से ईस्ट माइटोकॉन्ड्रिया में CUN, M के N stands for any nucleotide, RNA nucleotide, तो उसके लिए CUN जो है ये threonine के लिए है न कि leucine के लिए। यूनिवर्सल जेनेटिक कोड के हिसाब से leucine के लिए है
लेकिन इस के माइटोकॉन्ड्रिया में CUN थ्रियोनिन को कोड करता है, थ्रियोनिन को कोड करता है। कुछ सीरियस प्रोटोजोअन में भी जैसे टेट्राहाइमेना या फिर पैरामीशियम में इसके भी जेनेटिक कोड थोड़ा सा अलग होते हैं यूनिवर्सल जेनेटिक कोड से। यहां हम देखते हैं UAA और UAG ये स्टॉप कोडोन होते हैं जनरल जेनेटिक कोड के हिसाब से, लेकिन इसके अपने जेनेटिक कोड के हिसाब से ये UAA और UAG ये ग्लूटामिक एसिड को कोड करते हैं, ग्लूटामिक एसिड को कोड करते हैं। देयर दीज टू कोडोन्स आर नॉट द नॉनसेंस कोडोन फॉर दीज सीरियल प्रोटोजोन्स। तो ये स्टॉप यहां स्टॉप कोडोन नहीं है बल्कि ये ग्लूटामिक एसिड को कोड करता है। आज का लेक्चर आप लोगों को जरूर अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, और इस तरह से बने रहिए MKS बायोविजन के साथ, और आगे भी हम वीडियो अपलोड करते रहेंगे और उसका फायदा उठाइए।